हेलो दोस्तों, नमस्कार। मौसम समाचार में आपका स्वागत है। मानसून 2021 एक बार फिर से सक्रिय हो चुका है। तो दोस्तों, इस वीडियो में बताएंगे दिल्ली, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार समेत कई राज्यों में भारी बारिश का दौर शुरू हो चुका है और आने वाले 24 घंटों के दौरान कौन कौन से राज्यों में भारी बारिश का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है, उसकी पूरी जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। दोस्तों, मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार देश में मानसून एक बार फिर से सक्रिय हो चुका है और इसके चलते गर्मी से राहत मिलने वाली है। वहीं दोस्तों, कई राज्यों में भारी बारिश हो रही है और आने वाले 24 घंटों के दौरान कई राज्यों में भारी बारिश होगी। दोस्तों, हरियाणा, दिल्ली समेत कई राज्यों में सुबह से तेज बारिश हो रही है और आने वाले 24 घंटों के दौरान यहां पर भारी बारिश का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है। वहीं उसी के साथ राजस्थान, पंजाब, हरियाणा के साथ साथ मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार माने तो दिल्ली, यूपी, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, पंजाब के कई क्षेत्रों में येलो अलर्ट, ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के कई जिलों में अलवर, झुंझुनू, कोटा, करौली, भरतपुर में अति भारी बारिश दर्ज की गई है। मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार 24 घंटों में अति भारी बारिश की संभावना जताई है। वहीं हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश का खेर शुरू है। 22 जुलाई तक यहां पर अलर्ट जारी कर दिया गया है और उत्तराखंड में बादल फटने का अलर्ट जारी कर दिया और कई जगह बादल फटने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। और उसी के साथ साथ जो बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है बिहार से, बिहार के कई जिलों में मौसम विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया। एक बार फिर से मानसून सक्रिय होने से कई राज्यों में भारी बारिश हो रही है। मुंबई समेत मुंबई में भी भारी बारिश का अलर्ट जारी किया। मानसून एक बार फिर से सक्रिय हो चुका है और 24 घंटों के लिए मुंबई में रेड अलर्ट जारी किया मौसम विभाग ने। वहीं दोस्तों, दिल्ली समेत कई राज्यों में भारी बारिश का दौर शुरू हो चुका है। लगातार बारिश का किसान इंतजार कर रहे थे, अब यह इंतजार खत्म हो चुका है और आने वाले 24 घंटों के दौरान इन राज्यों में भारी बारिश होने वाली है।